अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आपका दोस्त शाहिद अब्बास हाजिर है नेक्स्ट वीडियो के लिए। हम लैंग्वेज को पढ़ रहे थे। मेन क्वेश्चन है जी, नेचुरल साउंड सोर्स थ्योरीज ऑफ लैंग्वेज। वो कौन सी थ्योरीज हैं लैंग्वेज की जो नेचुरल साउंड सोर्स के बेस पे ओल्ड थ्योरीज बनाई गई थी। सबसे पहले हमारे पास द बाओ थ्योरी। ऑल लैंग्वेज हैव साउंड दैट मिमिक द नेचुरल साउंड्स, यानी ये मिमिक्री से, कॉपी से, इमिटेशन से यानी ये बनाई गई थी, बेस करती थी थ्योरी। दीज आर कॉल्ड द ओनोमेटोपोइक वर्ड्स। सम एग्जांपल्स फ्रॉम टर्किश आर सिरिल, ठीक है, हैव, मेया, लिकर एटसेट्रा। One belief is that human languages originated from these onomatopoeic words that mimic the sounds of entities or actions to which they refer. Thus, for example, Mivia originally would be words of refer to cats. तो ये इस तरह यानी कैट्स की आवाज़ साउंड्स कैसी है, बाकी एनिमल्स की, ह्यूमंस की, तो वहाँ से मिमिक्री से जो बनाई जाती थी उसकी बेस पे ये बाओ थ्योरी बनाई गई है। सेकंड हमारे पास द पू थ्योरी। According to this assumption, language originated with the use of sounds that reflect emotions such as pain, fear, hunger, surprise and the sounds of the laughter and crying. ठीक है, और उसकी एग्जांपल्स है जी जैसे आई, या, वे एटसेट्रा। यानी ये साउंड से, किसी की फीलिंग से, इमोशन से, सरप्राइज से जो साउंड क्रिएट होती थी उससे ये बनाई गई थी। और थर्ड हमारे पास है द यो हीव हो थ्योरी। ये तीसरी लैंग्वेज थ्योरी है। अकॉर्डिंग टू दिस प्रपोजल, अर्ली ह्यूमन बीइंग्स यूज्ड सम साउंड्स व्हेन दे वर डूइंग सम कोलैबोरेटिव वर्क। फॉर एग्जांपल, व्हेन दे वर लिफ्टिंग अ हग एनिमल that they hunted, they used sounds to do their task for physical coordination and to reach their message to their friends that they share the burden of their job. It is claimed that these sounds eventually turned out into a language. यही समझा जाता था कि ये सारी साउंड जो हैं इनको लैंग्वेज में कन्वर्ट किया जाता था। उम्मीद है कि आपको आज का टॉपिक समझ आ गया होगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो तक इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।